जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, ये आज की जो सी वीडियो है और इसका टॉपिक है, ये कोई प्लान्ड वीडियो नहीं है। और ये हुआ ऐसा है कि दो अशखास जिनमें एक मौलाना साहब हैं और एक उनका बेटा है, इनकी एंट्री होती है क्लिनिक में। मौलाना साहब की तबीयत थोड़ी नासाज है और इन्होंने मेडिसिन लेनी है। तो जब ये मेडिसिन लेने के लिए कैबिन में तशरीफ़ लाते हैं तो इसी दौरान इनके बेटे को पै दर पै दो छींकें आती हैं। तो वो एकदम मौलाना साहब कहते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह पढ़, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़। तो वो बच्चा जो उनसे है वो कहता है मेरी आंखों से और नाक से पानी बहना शुरू हो गया, आप कह रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो इसमें शुक्र किस चीज़ का। तो मौलाना साहब ने इसका जवाब नहीं दिया, बल्कि सिर्फ इतना कहा कि ठीक है, बस क्या कहो तुम, हमें ऐसा ही हुक्म है कि अल्हम्दुलिल्लाह कहो। तो इस पे मुझे थोड़ा सा इंटरप्ट करना पड़ा उन्हें। मैंने कहा कि इसका जवाब मैं आपको देता हूँ, पहले आप अपनी मेडिसिन ले लें। तो दोस्तों ये थोड़ा सा आज का समझ लें, टॉपिक कह लें, वीडियो कह लें। इसमें इस्लामिक ट्रेसेस भी हैं, इसमें मेडिकल साइंस भी है और इसमें जनरल नॉलेज भी है। सबसे पहले हम देखते हैं कि छींक है क्या। छींक सर ऐसा है कि मतलब बॉडी का रिफ्लेक्स है। रिफ्लेक्स किसके अगेंस्ट है? जब हमारे नेजल पैसेज, ये इंटरनल लाइनिंग है जोन सी, इस जगह या हमारे थ्रॉट गले की लाइनिंग जोन सी है, इस पे कोई डस्ट पार्टिकल या कोई जर्म, कोई पोलन का पार्टिकल ये अंदर चला जाए तो बॉडी एट वंस उसके ख़िलाफ़ रिएक्ट करती है और हमारे नेज़ल पैसेज से और ये मुंह से एकदम बड़े तेज़ का ब्लो होता है बाहर की तरफ। और वो आप समझे बात को, और आपको अल्हम्दुलिल्लाह कहने की वजह भी समझ आ जाएगी कि जनाब एकदम जब नाक से और मुंह से हवा बाहर की तरफ निकलनी है तो वो डस्ट पार्टिकल, वो जर्म भी हो सकता है, वो कोई पोलन का पार्टिकल भी हो सकता है, तो वो जनाब कोई फंगल समझ लें कि उसका सेल भी हो सकता है। तो बॉडी एट वंस उसके ख़िलाफ़ रिएक्ट करती है और हमें छींक आ जाती है। तो जनाब ये अल्लाह पाक ने देखें कैसा एक सिस्टम बना दिया है कि हमारी बॉडी एट वंस फ़ौरन उसके ख़िलाफ़ रद्द अमल देती है। और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब छींक आए तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कहो। तो जनाब ये इस्लाम की हक्कानियत, थोड़ा सा इसको मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से और इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा सोचें। नॉन मेडिकल साइंस यानी कि मालूम जितनी भी हमें साइंस की मालूमात है, 200 साल पहले पता चल गया होगा या 250 साल पहले पता चल गया होगा जी कि इस तरह होता है नेज़ल पैसेज में। अगर कोई खिलाफ तवक्को या कोई चीज़ ऐसे चले जाए पार्टिकल, तो स्नीजिंग इस वजह से होती है। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह फरमाया कि एक मुसलमान का दूसरे पे हक है कि जब छींक आए तो वो अल्हम्दुलिल्लाह, वो जो सुन रहा है वो यरहमुकल्लाह कहे, और जिसको छींक आई है वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे। तो जनाब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र अदा करे कि वो जो नेज़ल पैसेज में पार्टिकल्स गए थे वो बाहर निकल जाएंगे। अलबत्ता इसमें थोड़ा सा ये है कि 3 या 4 से ज़्यादा दफ़ा अगर मुसलसल छींकें आई हैं तो इट मीन्स कि ये कोई एलर्जिक कंडीशन है या ये डिजीज़ कंडीशन को शो करेगा। लेकिन आप, ये छोटी सी बात है, लेकिन अगर सोचा जाए तो कितनी बड़ी बात है कि वो सूरह रहमान में जैसे फरमाया कि तुम अल्लाह पाक की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। तो जनाब सजदा शुक्र करना चाहिए हमें कि हम मुसलमान हैं और जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उनकी अहादीस हम तक पहुंचती हैं। मेडिकल साइंस अभी 2023 तक उन तक पहुंची है या नहीं पहुंची, लेकिन उसकी हक्कानियत से और उसकी लॉजिक से, उसकी साइंटिफिक एविडेंस से, उसकी साइंटिफिक डेमोन्स्ट्रेशन से इनकार मुमकिन नहीं है। साइंस पता नहीं कब पहुंची
या पहुँचेगी। तो जनाब ये आज का थोड़ा सा मैंने कहा आपसे मैं शेयर कर लूँ कि छींक इस वजह से आती है। एक तो वो मैंने आपको बता दिया कि नेज़ल पैसेज में जब कोई पार्टिकल की एंट्री होती है, नेज़ल लाइनिंग इरिटेट होती है उसी वक्त, और बॉडी रिफ्लेक्स की वजह से हमें छींक आती है। एक तरह का रिएक्शन है, ये बॉडी का रिएक्शन है अगेंस्ट डेड पार्टिकल। और जनाब अल्हम्दुलिल्लाह जिसको छींक आए वो क्यों कहता है, इस वजह से कहता है कि एक मुसीबत से उसकी जान छूटी और अल्लाह पाक तेरा शुक्र है। तो जनाब ये आज का छोटा सा क्लिप था, उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा। अपना और अपनी सेहत का ख्याल रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। अस्सलाम वालेकुम।